नुमाइंदगी का दावा करने वाले सऊदी अरब के हुकाम ने हाल ही में ऐलान किया है कि बावजूद कोविड-19 वायरस के लॉकडाउन के बाद हज उमरे पर जो पाबंदियां लगाई गई थी उन्हें 7 माह के तवील अरसे के बाद अब खोला जा रहा है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा जिससे कि आपको ताजा अपडेट मिलते रहे। तेलंगाना के सीएम केसीआर की हिदायत पर वजीर खेलकूद वी श्रीनिवास गौड़ ने आज शहर हैदराबाद के लाल बहादुर स्टेडियम में अहतमाम करदा एक बड़ी तकरीब फिट इंडिया फिट तेलंगाना फ्रीडम रन में मेहमान खसूसी की हैसियत से शरीक होते हुए उसका आगाज किया और बतलाया कि अवामी सेहत के सिलसिले में शऊर उजागर करने के लिए ये प्रोग्राम तरतीब दिया गया है क्योंकि सेहत में बेहतरी लाने के लिए ऐसी एक्सरसाइजेज ज़रूरी होती हैं। साथ ही रोजाना कसरत करने पर भी इन्होंने सब लोगों पर जोर दिया। गांधी जयंती సందర్భంగా తెలంగాణ రాష్ట్రంలోనటి ప్రతి పౌరుడు ఆరోగ్యంగా ఉండాలని, ఆరోగ్యంగా ఉండాలంటే ప్రతిరోజు లేవగానే ఒక 15 నిమిషాలు వాకింగ్ రన్నింగ్ చేసుకుని ఫిట్ గా ఉండాలి। తెలంగాణ ప్రజలందరూ కూడా సుభిక్షంగా ఉండాలని గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారి ఆదేశాల మేరకు రాష్ట్ర మొత్తంలో మా క్రీడాకారులందరూ కూడా ఈరోజు ప్రతి జిల్లా కేంద్రంలో కూడా ఈ కార్యక్రమం నిర్వహించాం। మా సెక్రటరీ గారు శ్రీనివాసరాజు గారు వెంటనే అన్ని జిల్లాలు ఏర్పాటు చేయడం, వారికి టీషర్ట్స్ కూడా ప్రొవైడ్ చేయడం, క్రీడాకారులు ఇదే ఎల్బీ స్టేడియంలో ఆడి ప్రపంచ స్థాయి గుర్తింపు పొందినటువంటి మా గోపిచంద్ గారు కావచ్చు, తర్వాత ప్రణయ్ గారు కావచ్చు, అనుప్ కుమార్ కావచ్చు, ఎంతోమంది క్రీడాకారులు ఈ గడ్డ మీద ఈ ప్లేస్లో ప్రాక్టీస్ చేసి అంతర్జాతీయ స్థాయిలో పేరు తేవడం జరిగింది। చాముండేశ్వర్ గారు ఇంకా చాలామంది ఇంటర్నేషనల్ ప్లేయర్స్ అందరికీ ఇలా రావడం జరిగింది। మరి ఖచ్చితంగా మన జీవితంలో వాకింగ్ రన్నింగ్ని ఒక భాగస్వామ్యం చేసుకొని ప్రతిరోజు ఒక 15 నిమిషాలు మన ఆరోగ్యం గురించి కేటాయించినట్లయితే పిల్లలు యువత ఒక మంచి ఆరోగ్యవంతమైనటువంటి వ్యక్తులను తెలంగాణకు పరిచయం చేసిన వాళ్ళం అవుతాం మనం। ఎన్ని డబ్బులున్నా ఎంత చదువుకున్నా ఆరోగ్యం బాగాలేదంటే అవన్నీ వృధా। ఈ కరోనా సమయంలో కూడా ఒక ఇమ్యూనిటీ శరీరంలో ఇమ్యూనిటీ శక్తి ఉండాలంటే ఉట్టి తిండి తింటేనే కాదు దాన్ని అరిగించుకోవడానికి వ్యాయామం అనేది చాలా తప్పనిసరి। అందుకే పదే పదే ముఖ్యమంత్రి గారు ఆరోగ్యం గురించి ఎన్నో సందర్భాలు చెప్తూ ఉంటారు కనుక ఈ రోజు నుంచి ఫిట్ తెలంగాణ మూమెంట్ని ఈ రోజు మేము ప్రారంభించుకున్నాం। ఈ రోజు నుంచి ప్రతి పౌరుడు తెలంగాణలో పుట్టిన ప్రతి పౌరుడు కూడా ఒక 10-15 నిమిషాలు వాకింగ్ రన్నింగ్ చేసి ఆరోగ్యం ఉండడానికి మీరు కూడా ఫిట్ తెలంగాణ మూమెంట్లో భాగస్వామ్యం కావాలని చెప్పని ప్రతి జిల్లాలో మేము స్టేడియాలు ఏర్పాటు చేస్తున్నాం। ప్రతి జిల్లాలో ప్రతి కాన్స్టిట్యూన్సీలో కూడా దాదాపు 50 స్టేడియాలు కట్టినాం, ఇంకా 50 వివిధ దశలు ఉన్నాయి। భవిష్యత్తులో స్పోర్ట్స్ స్టేడియాలు భవిష్యత్తులో ఇంకా క్రీడలకు ఎంతో ప్రాధాన్యత ఇచ్చి ప్రోత్సహించడం జరుగుతుంది। ఇప్పటికే ఉద్యోగాలు 2% రిజర్వేషన్, ఎడ్యుకేషన్లో 0.5 రిజర్వేషన్, ఎంతోమంది క్రీడాకారులు చదువుకున్నటువంటి వాళ్లకు రిజర్వేషన్ ద్వారా ఉన్నత చదువు చదువుకోవడానికి కూడా మేము అవకాశం ఇచ్చాము। కులీన్ మజ్లిస్ ఇత్తిహాదుల్ ముస్లిమీన్ కే సదర్ బ్యారిస్టర్ అసదుద్దీన్ అవేసీ కి హిదాయత్ పర్ హల్కే కార్వాన్ కే పార్టీ ఎమ్మెల్యే కౌసర్ మొహియుద్దీన్ నే ఆజ్ నానల్ నగర్ కే కార్పొరేటర్ మొహమ్మద్ నసీరుద్దీన్ కే సాథ్ హకీంపేట్ డివిజన్ కే సాలార్ మిల్లత్ టైలరింగ్ ట్రైనింగ్ సెంటర్ ఫర్ విమెన్ కి ఏక్ తక్రీబ్ మే హిస్సా లియా ఔర్ బహుత్ సారీ కామ్యాబ్ ఖవాతీన్ మే సర్టిఫికేట్స్ తక్సీమ్ కియే। इस मौके पर कई इलाकों के सुदूर मुतमदीन व हरकियाती कारकुन भी उनके साथ वहां मौजूद देखे गए। जम्मू कश्मीर में संघ परिवार से जुड़े लोगों की जानिब से मशहूर उन्नाव रेप केस के बाद भारत हतरास गैंग रेप केस से अभी दहल गया है, जबकि पीएम मोदी का बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा भी साथ साथ चल रहा है। लिहाजा इस सिलसिले में सभी ने देखा है कि हालिया दिनों में कांग्रेस के रहनुमा राहुल गांधी की इस सिलसिले में पेशरफ्त को उत्तर प्रदेश की पुलिस ने कैसे वहशियाना अंदाज में खाबों में किया था, लेकिन शायद भारत से अभी बुरे वक्त का खात्मा करीब आ गया है। अभी शहर हैदराबाद के लंगरहाउस इलाके की वाल्मीकि मेहतर प्रगति संघ के लोगों ने अपने सदर डी रमेश सिंह की सदारत में हतरस रेप केस के खातियों को सख्त से सख्त सजा देने के मुतालबे के साथ इलाके के अंबेडकर स्टेचू से टैंक माउंट तक एक कैंडल मार्च रैली का अहतमाम किया
और मरकजी हुकूमत से मुतालबा किया कि मुतासरा को इंसाफ दिलाए। इस मौके पर उनके साथ वहाँ मौजूद थे तंजीम के वाइस प्रेसिडेंट टी विनोद सिंह, जनरल सेक्रेटरी ताराचंद सौदा, इनके नायब मुल्ला लाल, इनके साथ साथ कारकुन टी प्रदीप, यस रणवीर वगैरह वगैरह। आज का विषय ये है जो यूपी में वाल्मीकि दलित समाज से लड़की को मनीषा वाल्मीकि के साथ जो हुआ है अन्याय, उसके लिए मोदी सरकार से हमारी प्रार्थना है कि उसको सजा, चारों रेपिस्टों को फांसी की सजा होए, और कैसा भी जो सरकार हम निश्चित जाति से जो जान रही है वो भूल ना करे सरकार, हमारी आवाज़ ज़रूर सुने सरकार, ये हमारा दावा है। ये मत समझो कि हम छोटी जाति से है, दलित है, कि हम कुछ नहीं करेंगे, हमारी वाल्मीकि समाज बहुत बड़ी है। ये हमारे लंगरोस की तरफ से जो हमारी कमेटी कर रही है, सभी लोग हैं, हमारे सभी भाइया हैं, मनोज सिंह है, तारेचंद है, सुखबीर टाक है, विनोद सिंह है, राजेश जी है, भम्मक है, और महेंद्र सिंह है, जोगिंदर है, राजेश है, पूरे वाल्मीकि समाज से है, हमारी पूरी समाज है, हमारी पूरी संस्था है ये, कि जो मनीषा वाल्मीकि के साथ जो हुआ है उसको अन्याय मिलना चाहिए, हमारी अपील है ये यूपी सरकार से। अभी हालत ऐसी है कि वहाँ पुलिस और प्रशासन मीडिया को भी उनके घर तक पहुँचने दे, और डीएफ जो उसको धमकी भी दे रहे हैं उनके परिवार को, इसके बारे में क्या बोलेंगे आप? इसके बारे में कि धमकी जो हमारी समाज को धमकी जो दे रहे हैं यूपी में, वो धमकी नहीं सुनेंगे हम, कैसा ना कैसा तो पुलिस वहाँ तक जाएगी और कानून भी होएगा, सभी चीज़ होंगे, मगर इंसाफ जरूर मिलेगा, मीडिया जरूर जाएगी वहाँ तक, कितना भी रोकने से रुकेगी नहीं मीडिया, ये हमारा चैलेंज है। जय वाल्मीकि, जय भीम। कुलीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हलके कारवान के एमएलए कौसर मोहिउद्दीन ने आज न्यू हकीम पेट में मौलाना मुजाकिर साहब के हमरा एक नई मस्जिद तमीज़ुद्दीन का संगे बुनियाद रखा और मौलाना की इस मौके पर की गई दुआ में शरीक हुए, जबकि इनके साथ वहां पर दीगर साहब भी मौजूद थे, जैसे नानल नगर के कॉरपोरेटर मोहम्मद नसीरुद्दीन, इनके साथ मस्जिद कमेटी के बहुत सारे मेंबर्स जैसे मोहम्मद रहमत अली, मोहम्मद फरीदुद्दीन, मोहम्मद शहबाज, मोहम्मद नसीम, मोहम्मद खुर्शीद, मोहम्मद इरशाद, मोहम्मद अकबर, खारी खमरुल हक, सैयद इस्माइल, हाफिज़ मुजीब, मुनीरुद्दीन, शेख नदीम वगैरह वगैरह, इनके साथ साथ इलाके के लीडर मोहम्मद मजीद के साथ और कई हरकियाती कारकुन भी वहां देखे गए। भारत आज महात्मा गांधी जयंती मना रहा है। इस खास मौके पर हैदराबाद के असेंबली हलके गोशा महल के कांग्रेसी इंचार्ज विक्रम गौड़ ने बहुत सारे अपने पार्टी कारकुनान के साथ पुराने पुल इलाके के खुर्ब में वाक़ महात्मा गांधी के मुजस्मे तक जाकर उन पर फूल बरसाए और उन्हें खिराज अकीदत पेश की। साथ ही रहीमपुरा ग्राउंड के पास वाक़ लाल बहादुर शास्त्री के मुजस्मे पर भी फूल निझावर करते हुए उन्हें भी खिराज अकीदत पेश की। इस मौके पर यह भी देखा गया कि वहाँ के बीजेपी के एमएलए राजा सिंह ने कांग्रेसी इंचार्ज की शालपोशी की और उनके घर जाकर सभी को मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर वहां पर मौजूद थे केवल सिंह लोधा, जितेंद्र सिंह, साबिका कॉरपोरेटर अनिल सिंह वगैरह वगैरह। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर कैप्टन उत्तम कुमार रेड्डी ने मरकजी हुकूमत की जानिब से मुल्क के किसानों के लिए लाए गए बिल की मुखालिफत में अवामी शऊर उजागर करने के लिए सिलसिले में एक सिग्नेचर कैंपेन शुरू किया है और आज जिले संगारेड्डी पहुंचकर इसका आगाज किया। इस मौके पर उनका वालिहाना इस्तकबाल किया गया, जबकि इनके साथ वहाँ पर मौजूद थे वहाँ के एमएलए जयप्रकाश रेड्डी के साथ कांग्रेस के बहुत सारे सीनियर लीडर्स दामोदर रेड्डी, गीता रेड्डी, पूनम प्रभाकर, बोसु बाबू के साथ बहुत सारे मुकामी व गैर मुकामी हरकियाती कारकुन भी। शहर हैदराबाद की मीरपेट पुलिस के लोगों ने आज एक इतला पर कार्रवाई करते हुए अपने हदूद में वाक़ एक बेल्ट शॉप पर धावा करते हुए गैर मजाज शराब की बिक्री का पर्दाफाश किया और वहां से शराब के एक बड़े जखीरे को जब्त करते हुए इससे मुतालिका 10 लोगों को गिरफ्तार कर लिया और केस बना दिया। रियासत तेलंगाना में कोरोना वायरस के मरीजों की तफसीलात महकमे सेहत ने इस तरह से फराहम की है कि आज के दिन 2009 केसेस नए दर्ज किए गए हैं, जबकि 10 मुतासर अफराद खत्म भी हुए हैं। क्वारंटाइन मुकम्मल कर लेने वाले 2437 अफराद को रिहा कर दिया गया और इस तरह से अभी तक ऐसे अफराद की तादाद 1,65,844 बतलाई गई है, जिसका फीसदी 84.78 निकाला गया। अभी सारी रियासत में इस कोरोना वायरस के एक्टिव केसेस 28,620 की तादाद में चलाए जा रहे हैं,
जिनमें 23,372 होम या फिर इंस्टीट्यूशनल आइसोलेशन में हैं। तेलंगाना के वजीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने आज ग्रेजुएट कोटा काउंसिल हलके के लिए फहरिस्त राय दहनगान में नामों के इंदराज और जीएचएमसी इलेक्शन के जिमन में आजम फंक्शन हॉल में मलकपेट याकूतपुरा डिवीजन के टीआरएस कारकुनों का एक इजलास तलब किया। इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि किसी भी पार्टी वर्कर व अहदेदार से नाइंसाफी नहीं की जाएगी, तमाम के जायज़ हकूक अदा किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि ओल्ड सिटी को टीआरएस दौरे इख्तदार में ओल्ड सिटी से गोल्ड सिटी में तब्दील किया जाएगा और साथ ही ओल्ड सिटी में मेट्रो रेल का आगाज भी अनकरीब अमल में ला लिया जाएगा। बहुत सारे तरक्याती कामों को पुराने शहर के सिलसिले में लाया जाएगा, जबकि इस मौके पर इंचार्ज वजीर ग्रेटर हैदराबाद श्रीनिवास यादव के अलावा दीगर बहुत सारे लीडर्स भी वहाँ पर मौजूद थे। बहादुरपुरा, चारमीनार और चंद्रायन कोटा तीनों कांस्टेंसी के जो अहम मेंबर्स थे, जिनकी कमेटी बनाई गई थी इनरोलमेंट के लिए, वो इंचार्जस और उनके कमेटी के मेंबर्स और साथ में जो लोग उनके साथ काम कर रहे हैं वो तमाम लोग आए थे। सबसे अहम बात यह है कि इनरोलमेंट, ये ग्रेजुएट्स इनरोलमेंट है, क्योंकि इस मरतबा पूरा मुकम्मिल पुराना जो भी इनरोलमेंट था वो ख़त्म कर दिया गया। अब आज से जो कल से किया जा रहा है तो उसके लिए हम घर घर जाकर जो भी ग्रेजुएट्स हैं और ख़ास तौर से हमारे पुराने शहर में भी बहुत से भाई बहन ग्रेजुएट्स हैं, क्योंकि वहाँ भी तालीम का मेयार काफ़ी अच्छा हो चुका है, तो हमारे जितने साथी हैं वहाँ के इंचार्जस हैं उनके कमेटी के मेंबर्स उनके घर घर तक जाएंगे, उनको इनरोलमेंट करवाने के लिए उनको तवज्जो दिलवाएंगे, उनमें अवेयरनेस बिल्टअप करेंगे। उसके लिए आज मीटिंग बुलाई गई थी। हमें उम्मीद है कि पुराने शहर में भी इस मरतबा बहुत अच्छा इनरोलमेंट होगा और टीआरएस पार्टी एक ऐसी पार्टी है, सेकुलर पार्टी, जिसके लिए हर कोई उसे चाहता है। ख़ास तौर से माइनॉरिटीज़ हमारे सीएम साहब को बहुत प्यार करते हैं, हमारी पार्टी से बहुत मोहब्बत करते हैं, क्योंकि हिंदुस्तान में पहली पार्टी कोई सेकुलर पार्टी है जो मुसलसल सेकुलरिज्म का मुजाहरा कर रही है वो टीआरएस पार्टी। केसीआर साहब माइनॉरिटीज़ के लिए भी बहुत अच्छा काम किए हैं, रेजिडेंशियल स्कूल ओपन किए हैं, ओवरसीज स्कॉलरशिप दे रहे हैं, वो पेंशन ओल्ड एज पेंशन दे रहे हैं, हमारे जो सिंगल वुमेंस पेंशन दे रहे हैं, उसी तरह हमारे जो भी भाई अच्छे से अच्छे तालीम हासिल करते हैं उनको हर किस्म के फीस रीइंबर्समेंट दिया जा रहा है। आज हमारे लोगों में बहुत जोश है, मुझे पूरी उम्मीद है और हमारे जितने साथी आज बहुत उन्होंने भी वादा किया है कि मैक्सिमम से मैक्सिमम इनरोलमेंट करवाएंगे। हम ज़रूर इस मरतबा एमएलसी को, जो हमारे ग्रेजुएट एमएलसी रहेगा, उसे जिताने की पूरी कोशिश की जाएगी। आज 2 अक्टूबर है और भारत की आज़ादी के रहनुमा महात्मा गांधी की सालगिरह का दिन, लिहाजा भारत के मौजूदा सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने राजघाट जाकर महात्मा गांधी की 191वीं सालगिरह के मौके पर उन्हें खिराज अकीदत पेश किया। पीएम मोदी ने भी अपनी मसरूफियात में से वक्त निकालकर राजघाट में महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि पेश की और आवाम को समझाने की कोशिश की कि महात्मा गांधी की तालीमात से अभी भी बहुत कुछ सीखा जाना बाकी है, चाहे इंसान की उम्र ख़त्म ही क्यों ना हो जाए। इसके बाद पीएम ने फौरन विजय घाट जाकर भारत के साबिका पीएम आन जहानी लाल बहादुर शास्त्री को भी खिराज अकीदत पेश की। इनके अलावा बापू को खिराज अकीदत पेश करने वालों में दिल्ली के सीएम केजरीवाल के साथ साथ कांग्रेस के सभी सरकर्दा लीडर शामिल थे। भारत में कोविड-19 महामारी के लॉकडाउन के बाद अब जबकि माहौल को खोल दिया गया है तो खबर है कि सारा मुल्क इन मरीजों की तादाद में सरे फहरिस्त आ गया है और इनकी तादाद 64 लाख तक पहुंच गई है, जबकि 9,82,217 एक्टिव केसेस तो रवा दवा हैं, जिनका फीसदी 14.74 निकाला गया है। मौजूदा हालात में फी दिन इन मरीजों की तादाद 81,484 के हिसाब में रिकॉर्ड में आ रही है। यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री के एक जायजे के मुताबिक लोग सेहतमंद भी हो रहे हैं, जिनका औसतन 53 लाख बतलाया गया है और इसका फीसदी 83.70 निकाला गया, जो मुतासर लोगों से कहीं ज़्यादा बेहतर सामने आया है। अभी तक इस बीमारी से मरने वालों की तादाद 99,773 तक पहुंच गई है, जबकि सिर्फ आज के दिन ताज़ा केसेस में 1,095 मरीज दर्ज किए गए हैं। दुनिया के मुसलमानों की नुमाइंदगी का दावा करने वाले सऊदी अरब के हुक्काम ने हाल ही में ऐलान किया है कि बावजूद कोविड-19 वायरस के लॉकडाउन के बाद हज व उमरे पर जो पाबंदियां लगाई गई थी उन्हें 7 माह के तवील अरसे के बाद अब खोला जा रहा है और इसके तहत कई एहतियाती इकदाम को
बरवेकार लाते हुए जायरीन को वहां आने की इजाज़त दी जा रही है। वैसे पहले वहां के शहरियों को 6,000 की तादाद में मक्का में अदायगी उमरा की इजाज़त दी गई थी और अब इस तरह से दीगर ममालिक के लोगों की आमद भी बहाल करने का अभी ऐलान किया गया है। कोरोना वायरस के सिलसिले में चाइना पर इल्ज़ाम लगाने वाले अमेरिका में अभी इनकी तादाद सारी दुनिया के मुकाबले में सर फहरिस्त बतलाई गई है, जो कि 72,77,352 के फिगर में आया हुई है और मरने वालों की तादाद 2,07,791 तक पहुंच गई है। वाशिंगटन के इदारे CSSE के एक सर्वे के मुताबिक सारी दुनिया में यह बीमारी 94 मिलियन से ज़ायद अफराद को घेरे में लिए हुए है और मुतासर अफराद में सबसे ज़्यादा परेशानी दुनिया के बॉस माने जाने वाले अमेरिका के सर पर अब आ गई है। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, अगर आप टेक्नोलॉजी के दौर में रहते हुए टेक्नोलॉजी से दूर हैं तो सोचिए मत, आइए एक बार खिदमत का मौका दीजिए। हमारे यहाँ ब्रांडेड कंप्यूटर्स, डेल, HP, लेनोवो, लैपटॉप एक्सेसरीज, उम्दा क्वालिटी, नहायत ही वाजबी दाम पर दस्तियाब है। स्कूल, कॉलेज, कॉर्पोरेट ऑफिस वगैरह में बल्क क्वांटिटी में सप्लाई की जाती है। इसके साथ साथ हमारे यहाँ माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में रिपेयर की सहूलत भी मौजूद है। अगर आप अपने घर, दुकान, सोसाइटी, स्कूल वगैरह को सेफ और क्राइम फ्री बनाना चाहते हो तो इंस्टॉल कीजिए CCTV कैमरा जो HD क्लियरिटी के साथ दस्तियाब है। गुज़िश्ता 10 साल से मुल्क भर में अपनी इन तमाम खिदमात को जारी रखते हुए आपके एतमाद को बरकरार रखने वाला नाम टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, विजयनगर कॉलोनी बेसाइड रियान होटल हैदराबाद, डायरेक्टर सैयद राशिद अली, फोन 9849715954। टॉप सिलेक्शन।